أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله اللہ نے کیا ہے چلتے چلتے ایک سلسلہ بن گیا ہے پہلے ہمارا جو سیٹرڈے والا تھا ینگ اینڈ میرٹ اس کی ایک پراپر روٹین بن گئی الحمدللہ ہر سیٹرڈے کو اب 6 بجے پوڈ کاسٹ ریکارڈ بھی ہوتا ہے پبلش بھی ہوتا ہے یوٹیوب پہ انسٹاگرام پہ لائیو بھی ہوتے ہیں اور باقی ایپل پوڈ کاسٹ گوگل پوڈ کاسٹ سب جگہ پہ پبلش بھی ہوتا ہے سیم ٹائم پہ الحمدللہ پھر فرائیڈے والے لیکچرز بھی ریگولر ہو گئے ہیں ہمارے فرائیڈے کو انگلش کا لیکچر ہونے لگ گیا ہے اور جس میں پبلک آڈینس بھی الاؤ ہوتی ہے لوگ پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں اس میں لیکن ہوتا ہو انگلش میں تو ہم نے سوچا کہ ہماری ٹیم کی اتنی ایفرٹس ہیں اس کے علاوہ بھی ہم دیکھیں گے سنڈے والے دن اور قرآن کلاس بھی سیرت موسیٰ بھی ساری الحمدللہ ایک روٹین بن گئی ہے تو ہم نے سوچا کہ جو پوڈ کاسٹ ہے نا ہمارا جنرل ٹاپکس کے اوپر وہ ہم نے سٹارٹ کیا تھا لاسٹ ایئر کے اینڈ میں لیکن پھر وہ ہم ینگ اینڈ میرٹ کی طرف پورا وہ ڈرفٹ ہو گیا نا تو یہ بیچ میں پاز آ رہا تھا تو ہم نے سوچا کہ چلیں اس کو دوبارہ سے سٹارٹ کریں لاسٹ ایپیسوڈ الحمدللہ کافی اچھی گئی آڈینس نے بھی کافی پسند کی اور ہماری اپنی بھی ڈسکشن کافی اچھی پھر ہم نے سوچا کہ ہفتے میں ایک دن اپنی ٹیم کی آؤٹنگ بھی بنتی ہے کہیں باہر کھانا بھی کھا لیں اور کچھ سیکھ سکھا بھی لیں اور باقی جو آڈینس آن لائن دیکھتی ہے وہ بھی کچھ سیکھ سکھا لیں ہمارے ساتھ مل کے تو آج بڑی امپورٹنٹ ٹاپک میں ہم نے ڈسکشن کرنی ہے ایک کویشچن ریز ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے ساتھ مختلف ان کے ٹیسٹ ہوتے رہے لیکن ایک ٹیسٹ ہوتا ہے نا وہ سمجھ میں نہیں آتی کہ کیوں اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ ایسا ٹیسٹ کیوں لیا اور وہ کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ایسے پیدا فرمایا کہ جیسے کوئی ایکسپیکٹ ہی نہیں کر سکتا کہ کوئی بچہ ایسے پیدا ہوگا اور وہ ان کے اوپر ایک ٹیسٹ تھا بنی اسرائیل کے اوپر کہ یہ اس ٹیسٹ میں پورے اترتے ہیں کہ نہیں اترتے اور ویسے اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے بندے کی عقل سمجھ میں یہ بات نہیں آتی کہ کیسے پورے اترے ہوں گے اس دور میں بھی کچھ لوگ اس ٹیسٹ میں پورے اترے ہوں گے یقیناً زیادہ تر تو بنی اسرائیل اس ٹیسٹ میں فیل ہو گئے لیکن کچھ پورے اترے بھی ہوں گے پورے اترے بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریین بھی تھے جو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے اوپر ایمان لائے تو لیکن وہ ٹیسٹ اتنا عجیب تھا کہ سمجھ میں نہیں آتی کہ کیسے اللہ تعالیٰ نے کچھ لوگوں کو توفیق دی کہ وہ اس ٹیسٹ میں بھی پورے اترے اور وہ ٹیسٹ جیسے نا میڈ وہ بعض اوقات ہوتا ہے نا یونیورسٹی میں بھی ایک ٹیچر لازمی ایسا ہوتا ہے جو کہتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ وہ سلوک کروں گا کہ تم یاد رکھو گے تمہاری نسلیں یاد رکھیں تو وہ یعنی وہ بناتے ہی ایگزام ایسے ہیں کہ فیل ہوں بچے اس میں بھی ایک دو پھر ہو ہی جاتے ہیں پاس تو وہ والا حساب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا ٹیسٹ بنایا نا کہ بنی وہ میڈ ٹو میک دیم فیل وہ ٹیسٹ بنے ہی ایسے تاکہ بنی اسرائیل والے فیل ہوں اس کے اندر وہ ٹیسٹ جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے اس کی میں بات کر رہا ہوں کہ اللہ کے نبی تھے بغیر باپ کے پیدا ہو رہے ہیں حضرت مریم علیہ السلام کنواری تھی ان کی شادی نہیں ہوئی نہ پہلے ہوئی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت سے نہ بعد میں ہوئی کسی مرد نے انہیں نہ پہلے چھوا نہ بعد میں چھوا حضرت مریم کنواری رہ رہی لیکن ایک بچے کی ماں بنی یہ ٹیسٹ کسی کے اوپر بھی آئے آبویس ہے وہ کیا کہے گا وہ یہی کہے گا کہ کچھ تو ہوا ہے تبھی تو بچہ پیدا ہوا ہے کسی مرد نے چھوا ہے کسی مرد کے ساتھ تعلق قائم ہوا ہے تبھی بچہ پیدا ہوا ہے یہی کہے گا نا کوئی بھی انسان لیکن اللہ تعالیٰ نے
लेकिन हाँ, लेकिन अल्लाह ताला ने उनके ऊपर एक ट्रायल बनाया। ये तो नहीं हुआ ना कि मतलब कोई ऐसी चीज़ हो गई हो, मौजज़ा तो ये है ना कि चांद दो टुकड़े हो गया, मौजज़ा है, पता चल रहा है। अब आप किसी के ऊपर तोहमत तो नहीं लगा रहे, कोई भी ज़्यादा से ज़्यादा झूठ यही बोलेगा। अब वो मौजज़ा जब हुआ तो कोई इंसान ज़्यादा तो यही कहेगा कि नहीं, आँखों का धोखा है, जादू किया होगा, लेकिन वो ये तो नहीं कह सकता ना कि मतलब कोई गलत इल्ज़ाम तो नहीं लगा सकता ना। इसी तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का मौजज़ा है, वो असा ज़मीन पर रखते थे, अजदहा बन जाता था, सांप बन जाता था, तो ज़्यादा से ज़्यादा वो यही कह सकेगा कि जादू कर दिया होगा, मेरी नज़रों को धोखा हुआ है मेरा, या कोई ऐसा, वो कोई तोहमत तो नहीं लगा सकता ना कोई इस तरह का इल्ज़ाम। वो या वो ये नहीं कह सकता कि यकीन ना, यकीन ही ना करे कि ये हुआ ही नहीं है, इसके पीछे कोई ऐसी कोई चीज़ होगी, ठीक है, वो देखा तो है उसने, लेकिन ये यानी मौजज़ा तो उन्होंने देख लिया ना, यानी वो रियलाइज़ कर रहे हैं कि ये मौजज़ा है, समथिंग डिफरेंट है। चांद का दो टुकड़े होना या अगर मूसा अलैहिस्सलाम का आसा का आना, वो रियलाइज़ तो कर रहे हैं ना कि ये समथिंग एक्स्ट्राऑर्डिनरी है, कोई मौजज़ा टाइप की चीज़ है। लेकिन यहाँ पे ऐसे है कि जो जो मौजज़ा है वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं है। बच्चा रोज़ पैदा होते हैं, बच्चे सारी दुनिया में पैदा होते हैं, हर किसी के यहाँ पैदा होते हैं, वो बजाते ख़ुद एक्शन एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं है। उसके पीछे जो लॉजिक है ना, वो ही तो ट्रायल है कि तुम ये मानो, रियलाइज़ करो कि ये एक्स्ट्राऑर्डिनरी है, तो मतलब 99.99% ऑफ केसेस फेलियर के चांसेस हैं। आज के दौर में अगर कोई ऐसे ऐसी सिचुएशन हो तो क्या कहेगा कोई इंसान? यही कहेगा ना कि साइंस यही कहती है, टेक्नोलॉजी यही कहती है, बायोलॉजी यही कहती है, लॉजिक यही कहती है, अदालत यही कहती है, काजी यही कहता है, हर कोई यही कहता है कि इसके ये कुछ हुआ है तो बच्चा आया, लेकिन एक्चुअल में नहीं हुआ था। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वाहिद ऐसे हैं जो पैदा हुए बग़ैर बाप के, ऐसी बात ना पहले कभी हुई ना बाद में कभी हुई। तो ऑब्वियस था कि उन्होंने, जिसने भी देखना था उसने यही कहना। तो अल्लाह ताला ने ऐसा ट्रायल क्यों बनाया? बग़ैर बाप के पैदा हुए वो कौन? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तो अल्लाह ताला ने, वो तो इम्तिहान नहीं था ना, वो तो अल्लाह ताला ने मिट्टी का पुतला बना के फूंका ना, तो जिस तरह से माँ के पेट से तो नहीं पैदा हुए ना, ये तो माँ के पेट से पैदा हुए। तो अब इतना बड़ा ट्रायल अल्लाह ताला ने क्यों क्रिएट किया, ये सवाल है। क्यों अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी आजमाइश बनाई? उनकी जो दावत थी उसको ठुकराते थे, ये तो बिल्कुल ऐसे। बात आपकी भी ठीक है। असल में ये अल्लाह का उसूल है कि जब कोई कौम उसके अंदर इतनी ज़्यादा खुराफात आ जाए, हदायत से दूर हो जाए और जहालत आ जाए या नाफरमानी की रविश उन्होंने इख्तियार की हो, तो अल्लाह ताला उनकी इसलाह के लिए भेजता है किसी को। लेकिन अल्लाह ताला उनको ऐसे आजमाता है कि जो टोटल अनएक्सपेक्टेड ट्रायल होता है, ऐसा ट्रायल होता है कि जैसा वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होते। यानी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने नबी बनाया, लेकिन वो कौन थे? यानी वो थे तो अंबिया की औलाद, लेकिन जिस वक्त उनको इज़्ज़त दी गई उस वक्त वो क्या थे? एक कैदी थे, जेल में कैदी थे, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको वहाँ उस कैदी को उठाया और मसनद पर बिठा दिया, वज़ीर आज़म की सीट पर बैठ गए। कौन एक्सपेक्ट कर सकता था कि कैदी है जिसको कोई पूछ नहीं रहा, और कैदी बना भी कैसे, कहाँ से आया? ग़ुलाम थे अंबिया की औलाद, लेकिन अल्लाह ताला ने ऐसे ट्रायल बना दिया कि वो बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड ट्रायल। कुएं से निकाला था, निकाला भी कुएं से था। और
फिर हज़रत मूसा अलैहि सलाम का देख लें कि फिरौन के लिए ये ट्रायल, बनी इसराइल के लिए तो बेहतर था कि चलें ठीक है हम में से एक को अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी एज अ प्रिंस वो पले बड़े, लेकिन फिरौन के लोगों के लिए तो ये एक ट्रायल था कि ये तो ग़ुलाम है, इन ग़ुलामों में से इसको तो वो, उनका तकब्बुर ये था और उस जिताता भी था जो फिरौन है मूसा अलैहि सलाम को कि हमने तुम्हें ये दिया, हमने तुम्हें, मैंने तुम्हें पाला पोसा, महल में तुम पले बड़े हो, तुम तो ग़ुलाम कौम से हो, इस तरह की बातें। बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड ट्रायल था, वो बिलीव ही नहीं कर सकते थे, वो तो ख़ुद को खुदा समझता था, लेकिन अल्लाह ताला ने जिनको उन्होंने ग़ुलाम बनाया हुआ था और इस कदर ऑप्रेस्ड मैं हैरान होता हूँ कि इतना भी कोई ऑप्रेस्ड हो सकता है कि बच्चे को पैदा होते ही ज़बह कर दे और उसके बावजूद वो उन्हीं की खिदमत कर रहे हैं, उन्हीं शहरों में रह रहे हैं, कोई बगावत नहीं नज़र आ रही, कोई भागना वहाँ से नज़र नहीं आ रहा, इस कदर दबी हुई कौम, उनमें से अल्लाह ताला ने नबी बना दिया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का देख लें कि बनी इसराइल को आदत पड़ गई थी, उनको पता था कि जो हज़रत इब्राहीम अलैहि सलाम से वादा हुआ है कि नबुव्वत और रिसालत मैंने तुम्हारी औलाद में लिख दी, अल्लाह ताला ने कुरान में भी बताया, तो उनको आदत पड़ गई थी कि हज़रत इब्राहीम अलैहि सलाम की औलाद में से बनी इसराइल जो हैं उनके अंदर सारे अंबिया आते हैं, सारे के सारे अंबिया और रसूल आए बनी इसराइल में, हज़रत यूसुफ़ अलैहि सलाम, हज़रत मूसा अलैहि सलाम, हज़रत दाऊद अलैहि सलाम, हज़रत सुलेमान अलैहि सलाम, हज़रत शमऊन अलैहि सलाम, जितने भी आप नाम लेते रहे, हज़रत इब्राहीम अलैहि सलाम के बाद हज़रत ईसा अलैहि सलाम तक तमाम अंबिया, वो जो सैकड़ों शायद हज़ारों में उनकी तादाद बनती है, वो बनी इसराइल में आए, तो उनको आदत थी। और फिर बार बार अल्लाह का वादा भी था ना, अल्लाह ताला कुरान में बता रहा है कि मैंने ज़बूर में लिखा था, वलकद कतबना फिस ज़बूरी मिन बाद ज़िक्री अन्नल अर्दा यरिथुहा मिन इबादी अस्सालिहून, कि मैंने ज़बूर में हज़रत दाऊद अलैहि सलाम के ऊपर ज़बूर नाज़िल हुई थी, उसमें लिखा था कि ये जो नेक लोग होंगे ना, सिलेक्टेड वंस होंगे, मैं उनको पूरी ज़मीन की हुकूमत दूंगा। फिर अल्लाह ताला कुरान में उसी वादे को रिपीट करता है कि वअदल्लाहुल्लज़ीना आमनु वअमिलुस्सालिहाति लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्दि कमस्तखलफल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, कि जो ईमान लाएंगे अल्लाह के ऊपर, नेक अमाल करेंगे, अल्लाह ताला उनको पूरी ज़मीन की खिलाफत अता फरमाएगा, अपना खलीफा ज़मीन में बनाएगा। तो वो यही समझते थे कि हम ही हैं, क्यों समझते थे, इसलिए कि अल्लाह ताला ने खुद कहा था अन्नी फ़ज़्ज़ल्तुकुम अलल आलमीन, तुम सबसे अफजल हो, उसके आदी हो चुके थे, आदी हो चुके थे। फिर अल्लाह ताला ने ऐसा अनएक्सपेक्टेड ट्रायल दिया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहाँ पैदा कर दिया, बनी इस्माइल में, वो जैसे नहीं शरीके नहीं होंगे ने, शरीके बड़े खुश होंगे ने, उदे नाल सही हुई है, वह गरीब रह गए ने, उसकी गड्डी ठुक गई है, उसके कारोबार में नुकसान हो गया, उसकी बच्ची में तलाक हो गई है, नाउज बिल्लाह फलाना हो गया, शरीके नहीं अपने जो सगे होते हैं, कज़न्स होते हैं, ताए चाचे के होते हैं, फुफ्फो के होते हैं, उनके साथ, हाँ तो वो बड़े खुश होते हैं जब वो लाओ। तो यही तो थे हज़रत इस्माइल अलैहि सलाम के, हज़रत इब्राहिम अलैहि सलाम की औलाद में से हज़रत इस्माइल अलैहि सलाम इधर और हज़रत याकूब और हज़रत इसहाक अलैहि सलाम उस तरफ, तो ये शरीका बरादरी बनती है ना, बनी इसराइल और बनी इस्माइल, यानी यहूदी और मुसलमान। तो वो बड़े खुश थे कि भाई वो तो बिल्कुल रह ही गए, वो तो वहाँ जाके आबाद हुए थे मक्के की सरजमीन में, वो सहरा में, और बस वो वहाँ से बिल्कुल जाहिल के जाहिल ही रह गए हैं, ऊँट चराते हैं, ना उनका काम कारोबार है ना कुछ है। और बनी इसराइल मोस्ट एडवांस्ड, उनमें एक बादशाह गुजरा जो हवाओं के दोष पे जिसका तख्त उड़ता जाता था, आज के शायद जो जो जहाज़ हैं और उनसे भी एडवांस कोई चीज़ अल्लाह ताला ने जो सुलेमान अलैहिस्सलाम को अता फरमाई थी, किंग सुलेमान वो उसको कहते हैं। तो बड़े खुश होते थे कि वो तो साढ़े शरीके अल्लाह तो रह गए ना पीछे। तो कितनी अनएक्सपेक्टेड ट्रायल कि अल्लाह ताला ने बिल्कुल उसी हालत से, एक होता है ना आहिस्ता आहिस्ता उठाना, बिल्कुल उसी हालत से उम्मीयों में से, उम्मी कहते हैं जो बिल्कुल पढ़े लिखे नहीं होते, उम्मीयों में से अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, उस आखिरी नबी को उठा दिया जिसके अल्लाह ताला ने इतना ज़्यादा टेम्पो बनाया था,
इतना ज़्यादा बताया था कि वो पूरी दुनिया में हुकूमत होगी, ऐसे होंगे अल्लाह ताला की नेमतें होंगी, अल्लाह ताला की रहमतें होंगी, अल्लाह ताला के पसंदीदा होंगे, बहुत अल्लाह ताला ने टेम्पो बनाया था। और वो कहाँ से आगे बनी इस्माइल में से, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उम्मीदों में से ऐसे उम्मीद थे कि एक दफ़ा मुआहदे में पढ़ना था कि मोहम्मद रसूलुल्लाह कहाँ लिखा हुआ है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी नहीं पढ़ सके कि मोहम्मद रसूलुल्लाह अपना नाम भी नहीं पढ़ सके। सहाबा ने उंगली से इशारा किया, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके ऊपर कलम फेरा। अनएक्सपेक्टेड ट्रायल था, वो सोच भी नहीं सकते थे कि बनी इस्माइल में से आ जाएगी। तो यही मामला हुआ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का भी, ऐसा अनएक्सपेक्टेड ट्रायल अल्लाह ताला ने दिया। और इतनी मुश्किल ट्रायल, अनएक्सपेक्टेड ट्रायल अल्लाह ताला देता ही इस वजह से है कि उनकी हरकतें ऐसी होती हैं, उनकी हरकतें ही ऐसी होती हैं। अच्छा, बनी इस्माइल के ऊपर इतना भी सख्त नहीं था, इतना भी मुश्किल नहीं था, मैं बताता हूँ कैसे। बनी इसराइल के ऊपर तो ये मुश्किल ट्रायल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वाला भी आया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला भी आया, क्योंकि उनके ऊपर इतने ज़्यादा अल्लाह ताला अंबिया और रसूल भेज रहे थे। बनी इस्माइल के ऊपर अल्लाह ताला ने इतने ज़्यादा अंबिया और रसूल तो नहीं भेजे ना, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद कोई भी नहीं आया, उधर सैकड़ों हज़ारों आए, फिर सीधे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। तो उनके ऊपर इतना एक्सट्रीम ट्रायल था, लेकिन बनी इस्माइल के ऊपर इतना भी सख्त ट्रायल नहीं था, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पोते थे मक्के के सरदार के, ठीक है, यतीम हो गए, फिर मुश्किल हालात हो गए, यानी दाई हलीमा के यहाँ पले बड़े, इतने ज़्यादा कोई अपर क्लास फाइनेंशियली नहीं रहे थे, लेकिन थे सरदारों की उसमें से, सरदारों की औलाद में से थे बहुत ही, यानी बहुत सबसे रिस्पेक्टेबल ख़ानदान जो है ना, वो कबीला जो है वो कुरैशी, उसमें हाशमी, बनू हाशमी, और उसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसमें भी अब्दुल मुत्तलिब की औलाद। हाँ, तो वो उनको एकदम समझ तो नहीं है, ट्रायल तो ये था ना उनके लिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये बुत कुछ नहीं देते, ये अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराओ, वो जो उनके नॉर्म्स थे उनको चैलेंज कर रहे थे। लेकिन फिर भी ऐसा नहीं था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने अनएक्सपेक्ट और सादिक और अमीन थे, उनको पता था कि ये सच्चा आदमी है। तो रिलेटिवली जैसे बनी इसराइल के ऊपर इतना सख्त अल्लाह ताला ने ट्रायल दिया, रिलेटिवली बनी इस्माइल के ऊपर इतना भी सख्त अल्लाह ताला ने ट्रायल नहीं दिया, क्योंकि थोड़ा सा जैसे कहते हैं ना हाथोला रखा, क्योंकि इतने ज़्यादा अंबिया और रसूल नहीं आए इनके अंदर। खैर, एनीवेज, तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ट्रायल को अल्लाह ताला ने नबी बनाकर भेजा, बग़ैर बाप के पैदा फरमाया, इसलिए कि ये अल्लाह ताला का उसूल है कि जब कोई कौम नाफरमानी की रविश में बहुत बढ़ जाती है तो अल्लाह ताला किसी को इसलाह करने वाले को भेजता है, लेकिन थोड़ा सा ट्राई भी करता है, लेकिन उनके करतूतों की वजह से अल्लाह ताला ने इतना सख्त ट्रायल बनाया। लेकिन उस ट्रायल में पास कौन होगा, उस ट्रायल में पास वही होगा जिसको अल्लाह ताला पसंद करे कि ये पास हो, जिसका दिल अल्लाह ताला ने साफ किया है, जिसका दिल अल्लाह ताला ने पाक किया है, या फिर वो कि जिसके अंदर कमियाँ कोताही तो हर इंसान के अंदर होती हैं, अम्बिया और रसूल के अलावा तो सब गुनाहगार हैं ना, सबसे गलतियाँ कोताहियाँ होती हैं, तो फिर अल्लाह ताला जिसको तौफीक दे दे कि वो अल्लाह से मांग ले कि या अल्लाह मेरे गुनाहों से दरगुजर फरमा के मुझे हक की पहचान अता फरमा। अब आप ये उसूल देखें कि जब बहुत अरसे तक ये 7 रूल्स ऑफ अल्लाह हमारे चैनल पे भी पढ़े हुए हैं कुरान से कि कौमों का उरूज ज़वाल कैसे होता है, 7 रूल्स, तो देखें ना, जब अल्लाह ताला किसी को भेजता है इसलाह करने वाले को, कब भेजता है, जब बहुत ज़्यादा स्पेस आ गई हो जहाँ, और उसके बाद जहालत भी आ गई, फिर अल्लाह ताला आजमाता भी है, जब आजमाता है तो फिर क्या होता है, फिर क्या होता है, कुछ लोग जिनको अल्लाह, जिनके अल्लाह ताला दिल साफ़ कर देता है, जो अल्लाह ताला से हक तलब कर लेते हैं, उनको अल्लाह ताला तौफीक दे देता है कि वो हक बन जाते हैं, हक के साथी बन जाते हैं, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हमारे यीन बन गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा बन गए। लेकिन दूसरी तरफ वो भी होते हैं जिनके दिल काले होते हैं, जो नाफरमानी की रविश के ऊपर होते हैं, तो उनको अल्लाह ताला फिर, उनको फिर अल्लाह ताला की समझ नहीं देता। हाँ, उनको फिर शैतान की साइड पे जाने देता है, वो शैतान की साइड पे हो जाते हैं, वो अहले बातिल हो जाते हैं। और आप हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दौर में वो बनी इसराइल के जिन्होंने तोहमत लगाई हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के ऊपर, और
वही लोग जिन्होंने फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नऊज़ुबिल्लाह नफ़्सुमा नऊज़ुबिल्लाह शहीद करने की कोशिश की, तो अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पर उठा लिया। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में क्या हुआ कि अबू जहल और अबू लहब हुए। अबू लहब सगा चचा था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दो साहबजादियाँ उनके रिश्ते किए हुए थे अबू लहब के दो बेटों के साथ, वो दोनों का रिश्ता भी फिर टूटा और अबू लहब को फिर अल्लाह ताला ने बदुआ दी, तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अगना अनहु मालहु व मा कसब, तेरा माल तेरी कमाई तेरे किसी काम नहीं आएगी, तेरे हाथ टूटे तो तबाह हो जाए। तो फिर अल्लाह ताला दो पावरफुल फोर्सेस बना दे। पहले अल्लाह ताला जब टाइम गुजर जाता है, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बाद टाइम गुजर गया तो मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा, फिर जब टाइम गुजर जाता है तो फिर अल्लाह ताला इस्लाह करने वाला भेजता है। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के बाद बहुत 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 टाइम गुजर गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, जब इस्लाह करने वाला भेज देता है फिर अल्लाह ताला आजमाता है, जब आजमाता है तो फिर दो फोर्सेस बनाता है, ठीक है। फिर ये हक और बातिल के फोर्सेस का क्लैश होता है, फिर अल्लाह ताला कुरान में बयान फरमाता है कि फिर अल्लाह ताला हक को बातिल के ऊपर दे मारता है, यहाँ तक कि बातिल का भुरकस निकाल कर भेजा निकाल कर रख देता है और बातिल मिट के रह जाता है। फिर क्या होता है, फिर दोबारा टाइम गुजरने लग जाता है, नबुवत और रसालत या अल्लाह ताला की तरफ से हदायत के अंदर फासला आ जाता है, फिर दोबारा गुमराह शुरू हो जाती है। जैसे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम मौजूद थे, नबी आए, लेकिन उसके बाद गुमराह इस कदर आ गई कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब आए तो बनी इसराइल इस कदर जहालत में थे कि बछड़े को खुदा बना लिया नऊज़ुबिल्लाह। वक्त गुजरता जाता है, जहालत आ जाती है। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम नबी थे मक्का वाले, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे, लेकिन क्या हुआ कि जो काबतुल्लाह हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने बनाए इसलिए था कि इसके अंदर अल्लाह ताला की इबादत की जाए, शिर्क को ख़त्म किया जाए, दुनिया के बुत कदों में पहला वो घर खुदा का, तो उसी के अंदर उन्होंने बुत रख दिए थे नऊज़ुबिल्लाह, और अल्लाह ताला ने भी ज़रा ढील दी हुई थी, बुत रख दिए, एक नहीं दो नहीं तीन नहीं चार नहीं दस नहीं छोड़े 300 से भी ज़्यादा बुत। तो फिर अल्लाह ताला ने, यानी जब नबी आ जाते हैं फिर गुमराही आती है, यानी जब वक्त गुजरता जाता है उसके, यानी नबी आ जाते हैं इस्लाह होती है, पाश पाश होता है हक और बातिल, जैसे गज़वे बदर में भी हुआ और फिर हिस्ट्री में बार बार होता रहा, बनी इस्माईल में भी ये सारा कुछ हो चुका। फिर उसके बाद क्या हुआ कि फिर गुमराही आ गई, आखिर में गुमराही आती है, फिर दोबारा गुमराही आती है, फिर दोबारा अल्लाह ताला किसी नबी रसूल को भेजता है तो फिर दोबारा बार बार ये होता है। हाँ ज़ाहिर है ना, देखें हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की मौजूदगी में तो माहौल है ना, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मौजूद है, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम मौजूद है, माहौल है, हक की बात आ रही है, अल्लाह ताला की तरफ से पैगाम आ रहे हैं, सब कुछ आ रहा है, लेकिन जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम नहीं रहे, यह हदीस में भी आता है कि पिछली उम्मतों में शिर्क कैसे आया, ऐसे कि जब उनके अंदर से नेक लोग गुजर जाते थे तो वो उनकी याद में बैठने लग जाते थे, फिर उनकी निशानियाँ लगाना शुरू कर दी कि यहाँ वो बैठता था यहाँ वो बैठता था, फिर वक्त गुजरने के साथ साथ शैतान ने उनको उनकी तस्वीरें बनाना सिखा दी, फिर और वक्त गुजरता गया तो शैतान ने कहा मुजस्मे बना लो तो तुम्हें लगेगा जैसे वो यहीं पे बैठे हुए, तो फिर और वक्त गुजरता गया तो फिर उन्होंने उन्हीं मुजस्मों को अल्लाह का शरीक ठहराना शुरू कर दिया, हालाँकि जो एक्चुअल में हक वाले थे वो जिनके वो मुजस्मे बना रहे हैं वो तो अल्लाह की तरफ बुलाने वाले थे। हमारे यहाँ भी अब यही हो रहा है, उम्मत मोहम्मदिया में भी यही हो रहा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस दुनिया से पर्दा फरमा जाने के बाद क्या हुआ कि पहले बनी इस्माईल ने काबतुल्लाह में बुत रख दिए थे, अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत ने काबा को कमाई का ज़रिया बना लिया, अपनी पूजा करवाने का ज़रिया बना लिया, बुत तो नहीं रखे लेकिन अपनी पूजा का ज़रिया बना लिया कि ये फ़लाँ हैं जी हम फ़लाँ हैं जी, और अरबों को सबसे बेहतर समझ, हाँ असल दीन हट गया और अपनी पूजा का ज़रिया बना लिया, कोई शेख बन गया, कोई मुल्ला बन गया, कोई क्या बन गया, और कोई खादमैन बन गया, कोई क्या बन गया, और वो सब अपनी पूजा करवाने में लगे हुए हैं, अल्लाह की तरफ बुलाने की तरफ किसी का ध्यान नहीं है। और यहाँ आप इंडो पाक में ले लें, यहाँ तो खैर यहाँ तो हमें कोई नबी और रसूल की हिस्ट्री, नॉन हिस्ट्री में हमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में मिलता है कि वो इस सरज़मीन पर कहीं पर उतारे गए थे,
लेकिन बाद में आए होंगे, अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं, लेकिन हमें मिलता नहीं है कहीं रिकॉर्डेड हिस्ट्री में, नहीं है जिसको कहते हैं ना रिकॉर्डेड हिस्ट्री, नोटेड हिस्ट्री, उसमें नहीं मिलता। तो यहाँ तो खैर बहुत ही लंबा अरसा गुजर गया है, तो खैर अल्लाह ताला ने इस्लाम वाले तो भेजे अरब से, यहाँ पे हिजरत करके सैयद ख़ानदान भी आए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद भी आए, सहाबा में से भी कुछ आए होंगे, अरब ताजिर भी आते रहे, ताबीन तबा ताबीन भी आते रहे, अल्लाह ताला ने फिर इस्लाह करने वाले मुजद्दीन भी भेजता रहा। लेकिन यहाँ पे भी ये सिचुएशन हो चुकी है कि जो इस्लाह करने वाले मुजद्दीन थे जैसे हज़रत अली हजवेरी थे, उन्हीं की कब्र पर जाकर नऊज़ु बिल्लाह मांग रहे, उन्हीं की कब्र को बिदअत और शिर्क की जगह बना लिया। ऐसे जब इस्लाह वाले गुजर जाते हैं ना, फिर उसी के अंदर जो है ना, हाँ उसी के अंदर कंटेमिनेशन आ जाती है, हमेशा से होता रहा है। अच्छा एक वो और बात मज़े की नोट करें कि बड़े मज़े की बात है कि जब ना स्पेस गुजरी ना हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तक, स्पेस का अंदाज़ा ऐसा लगा लें कि बहुत टाइम गुजरा होगा। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम 12 भाई आए थे मिस्र में, लेकिन मिस्र में जब फिरौन ने इनको ग़ुलाम बनाया हुआ था तो वो लाखों हज़ारों की तादाद में थे। तो खुद सोचें 12 लोगों के ख़ानदान या 12 ख़ानदानों से अब वो 12 कबीले बन चुके थे, और 12 कबीले भी हज़ारों लाखों तक उनकी तादाद पहुंच चुकी थी। तो कितने साल गुजरे होंगे, सैकड़ों साल तो कम अज़ कम गुजरे होंगे, शायद हज़ारों भी गुजरे होंगे, दरमियान में कोई नबी नहीं आया। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बाद फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आए, बहुत टाइम गुजरा। लेकिन हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पोते थे हज़रत पड़ पोते थे हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के, ठीक है। तो अब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे, इधर इस सारे अरसे में कोई नहीं आया, उधर इतना ज़्यादा अरसा तो सिर्फ हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तक है ना, फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक तो सैकड़ों नबी, शायद हज़ारों नबी और रसूल आए, नबी आए बनी इसराइल में। इस तरह के एक आबादी में एक नबी, दूसरी आबादी में दूसरा, एक फोत हुए तो दूसरे, हज़रत दाऊद के बाद सुलेमान, हज़रत सुलेमान के बाद आगे, इस तरह सिलसिला चलता रहता था ना। लेकिन यहाँ बनी इस्माईल में इस सारे अरसे में कोई नहीं आया, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक कोई भी नहीं आया। अब क्या हुआ देखना, यहाँ छोटा स्केल था ना, यानी टाइम लाइन छोटी थी, यहाँ गुमराही ज़्यादा, स्पेस ज़्यादा, नेग्लिजेंस ज़्यादा, तो अल्लाह ताला ने रिवॉर्ड भी ज़्यादा दिया, रसूलल्लाह को भेज दिया यहाँ पे, आखिरी नबी को भेज दिया, तमाम अंबिया के इमाम को भेज दिया, ठीक। तो अब आप बताएं रसूलल्लाह से अफजल तो कोई नहीं हो सकता ना। तो जिस हिंद की हम बात कर रहे हैं, जिस बरे सगीर और जिस इलाके में मैं और आप बैठे हुए हैं, यहाँ पे तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हमें नहीं मिलता, आए होंगे, मैं ये नहीं कह रहा, नॉन हिस्ट्री में नहीं है, लेकिन चले ये तो पता है ना कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से लेकर तो कोई नहीं आया ना। तो वो बनी इसराइल वाला सारा टाइम भी, बनी इस्माईल वाला सारा टाइम भी, फिर रसूलुल्लाह के बाद भी 1500 साल गुजर गए तकरीबन, अभी तक नहीं, तो फिर यहाँ क्या होना चाहिए, रसूलुल्लाह से अफजल तो कोई भी नहीं होता, है ही नहीं, यहाँ क्या होगा। यहाँ पर भी हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ, अल्लाह ताला का लूप है वो चलता रहेगा, अल्लाह ताला किसी ऐसे तरीके से नवाजेगा कि वो रिवॉर्ड भी हो जाएगा इतने सारे अरसे को, बैलेंस अल्लाह ताला तो इंसाफ करने वाला है, बैलेंस भी हो जाएगा, बैलेंस भी हो जाएगा। और अल्लाह ताला के जो रूल्स हैं ना जिन पे ये अल्लाह ताला कौमों का रुजू सवाल करता है, जो कुरान के उसूल हैं, वो भी नहीं टूटेंगे। मतलब ये जो चीज़ अभी आपने कही है, जो अल्लाह की सुन्नत है, ये हज़रत आदम से चलती आ रही है, तो अब तुम बार बार कि अल्लाह अपनी सुन्नत को तब्दील करेगा। अल्लाह ताला खुद कुरान में कहता है कि तुम अल्लाह ताला की सुन्नत को तब्दील होते हुए नहीं देखोगे, अल्लाह ताला की सुन्नत तब्दील नहीं होती, अल्लाह ताला के तरीके वही रहते हैं, जो उसूल जिन उसूलों पर अल्लाह ताला ने कायनात बनाई है वही है। ये नहीं है कि अब पानी ज़मीन पर है तो वो नीचे से ऊपर बहना शुरू कर दे, जहाँ ग्रेविटी है वो पानी ऊपर से नीचे ही आएगा, नीचे से ऊपर करने के लिए आपको ग्रेविटी से बाहर करना पड़ेगा, ये सब अल्लाह ताला ने जो चीज़ें बनाई हैं वही हैं, वही रूल्स हैं। तो अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने कर दिया है, चाहे लोगों को समझ आए या ना आए, बात तो हमारी आपस की है, लेकिन हम इसको रिकॉर्ड करके पब्लिश भी कर देते हैं, सारी दुनिया देखे, अकबाद कहे और डट जाए, फिर चाहे गर्दन कट जाए, जब खून बहे दुश्मन भी कहे किरदार मुस्लिम जिंदा है। तो इसलिए हम धड़ल्ले से करते हैं, पब्लिक भी करते हैं, पब्लिश भी करते हैं, सब लोगों को रियलाइज़ करने की ज़रूरत है कि ये अल्लाह ताला के उसूलों के मुताबिक है,
कि अब यहाँ पे किसी इस्लाह करने वाले का आना बनता है। और एक्सट्रीम नेग्लिजेंस भी है, एक्सट्रीम गुमराही भी है। बुत जैसे उन्होंने मक्के में रखे हुए थे, यहाँ पे बुतो हिंदुस्तान में शिर्क और बुत और परस्ती, कब्र परस्ती, यहाँ तो ऐसी तो कहीं पे भी नहीं है जहाँ पे कब्र परस्ती जैसे यहाँ पे है, और ऊपर से बुत भी यहाँ हिंदुस्तान और इस एरिया में। हाँ, वो दीन का हिस्सा समझते हैं, बिल्कुल ये हाल है। एक और कुरान की आयत का तर्जुमा है कि अगर जो काम हमने तुम्हें दिया है, अगर तुम उसको मतलब सफिशिएंट होगे तो हम तुम्हें हटाएंगे किसी और के लिए, बदल देंगे दूसरी कौम से। हाँ, ये तो वो बिल्कुल, ये सेवन रूल्स ऑफ अल्लाह में ये भी शामिल है कि बनी इसराइल ने जब नहीं अल्लाह ताला की बात मानी तो अल्लाह ताला ने बदल दिया, बनी इस्माइल को ले आया। अब बनी इस्माइल क्या कर रही है, यानी बनी इस्माइल तो नहीं है अरब जो जिस एरिए में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए थे, जो करंट टाइम के अरब हैं, वो क्या कर रहे हैं, वही काबे को कमाई का ज़रिया बना लिया, वीज़ा लगा दिए लोगों, और वहाँ पे अरब की सरजमीन के अंदर कंसर्ट्स और फाशी रानी शुरू हो गई, अपनी पूजा शुरू करवा दी, ऐसी सख्त किस्म की फ़िरका परस्ती शुरू कर दी, बाकी सब की तकवीर शुरू कर दी। हेलोवीन तक ये बता रहे हैं कि वहाँ मनाई गई है, मैंने तो नहीं देखा, खैर अल्लाह ताला महफूज रखे। हाँ, पता नहीं इसका मुझे कहाँ मनाई है, सेलिब्रेट किया था कहाँ पे हुआ था, हरम अरब में, अरब में, हाँ हाँ अरब में, हाँ कुछ सुना था इसका। हाँ, और वो अरब की सरजमीन से तो सारे मुशरिकीन को निकाल लिया गया था, इन्होंने यूएई में मंदिर भी बना दिए, अब तो इतने ज़्यादा मंदिर हैं। मैंने पहले सुना कि एक बड़ा मंदिर जिसका मोदी ने इफ्तिताह किया था, बाद में जब मैंने स्टडी किया, सर्च किया, वहाँ तो बहुत सारे मंदिर हैं। वो तो बड़ा था, ऑफिशियल था, इसलिए वो अल्लाह ताला महफूज रखे, ये हाल हो चुका है। तो अब अल्लाह ताला ने अरब को भी फिर बदलना है, तो उस उसूल के तहत भी पता चलता है कि हिंदुस्तान की सरजमीन और वही कौम जिसको बिल्कुल इतनी ज़्यादा निगलेक्ट हुई है, वहीं पे अल्लाह ताला किसी इस्लाह करने वाले को भेजेगा। नबी और रसूल ने तो नहीं आना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो गुजर गए, लेकिन अल्लाह ताला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे को भेजेगा, भेज चुका है, और वो नबी या रसूल तो नहीं होंगे। हाँ, चेंज तो होता रहता है, लेकिन फिर भी हाँ वो तब्दील वाला, तो फिर आप जब हिस्ट्री के पूरे उसके ऊपर स्पेस के ऊपर लगाएं, लेकिन उनके ऊपर उनके अंदर कोई इस्लाह वाला तो नहीं आने आया ना, तुर्कों वाला, तुर्कों के अंदर कोई इस्लाह करने वाला तो नहीं आया ना अल्लाह ताला की तरफ से। तो वो तो इमाम मेहदी जो होंगे ना, वो अल्लाह ताला की तरफ से इस्लाह करने वाले होंगे, खलीफतुल्लाह फिल अर्ज, और वो भी अनएक्सपेक्टेड ट्रायल होगा, जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वाली बात चली थी, बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड ट्रायल होगा। हाँ, ऐसे कि एक तो किसी के वहमो गुमान में भी नहीं कि हिंदुस्तान की सरजमीन में ऐसे हो सकता है, पाकिस्तान की सरजमीन में ऐसे हो सकता है, बरेसगीर की सरजमीन में, पहला ट्रायल। दूसरा ट्रायल, जैसे हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने भेज दिया था कि बिल्कुल एक गरीब शख्स, गांव का बंदा, और अल्लाह ताला ने पूरे बनी इसराइल के सपा सलार बना के भेज दिया फ़ौज का, उन्होंने कहा ये तो गरीब है, हम नहीं मानते, अल्लाह ताला ने कहा मानना पड़ेगा क्योंकि तुमसे इल्म और जिस्म में बेहतर है। तो अनएक्सपेक्टेड ट्रायल अल्लाह ताला ने बार बार भेजा, वही अनएक्सपेक्टेड ट्रायल उसी तरह का कोई अल्लाह ताला ने यहाँ पर भी भेजना था, जो अल्लाह ताला भेज चुका है। आज कल इमेज क्या है, इस्लाह करने वाला कैसा होता है, दाढ़ी होगी, वो रेड पन्ना कहाँ है आपका, वो भी सर पे होता है, ठीक है, और दाढ़ी भी लंबी होगी, और अरबी जानता होगा, और मदरसे में पढ़ा होगा, या पगड़ी पहनी हुई होगी, ये सारे तो अनएक्सपेक्टेड ट्रायल अल्लाह ताला ने भेजना है। कोई सोच भी नहीं सकता कि क्लीन शेव हो, कोई सोच भी नहीं सकता कि लाहौरी हो, कोई सोच भी नहीं सकता कि पाकिस्तानी हो। पाकिस्तानियों को तो इतनी हकीर नज़र से देखते हैं, ख़ासकर अरब के लोग और सारी दुनिया के मुसलमान। अल्लाह ताला ने किबला और काबा बनाया मक्का में है, लेकिन मक्का वालों को किबला और काबा बना लिया है उम्मत मुस्लिमा ने, नाउज़ बिल्ला, उनको पूछ रहे हैं, ये नहीं देख रहे कि अल्लाह ताला किसको इस्लाह के लिए भेज रहा है, अल्लाह ताला का मिजाज किस तरफ है, ये नहीं देख रहे। तो अब यहाँ पे वही बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड ट्रायल जिस पे कोई पूरा उतर ही नहीं सकता, जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ हुआ था, कोई पूरा उतर ही नहीं सकता, पूरा कौन उतरेगा, वही उतरेगा जो अल्लाह ताला से मांग ले कि अल्लाह ताला मैं बहुत गुनाहगार हूँ,
मैं किसी से बेहतर नहीं हूँ, मैं आजिज़ हूँ, मेरी गलतियाँ हैं, मेरी वजह से मेरे ऊपर मुसीबतें और परेशानियाँ आती हैं, मेरा इल्म कोई नहीं, मेरा जिस्म कोई नहीं, मेरी हालत कोई नहीं, मेरे आमाल कोई नहीं, या अल्लाह आप अजीम, आप बड़े, ला इलाहा इल्ला अंता, आपके सिवा कोई माबूद नहीं, इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, बेशक मैं ही ज़ालिमों में से हूँ, या अल्लाह आप मुझे हदायत का रास्ता दिखा दें, या अल्लाह आप मुझे हक़ दिखा दें, या अल्लाह मुझे आप हक़ के रास्ते पर चला दें। वही हो सकता जो ये समझे कि वी द स्कॉलर्स, मैं तो बड़ा हूँ, मैं तो अरबी जानता हूँ, मैं तो जो इस तरह करेगा ना, तो वो तो फिर तकब्बुर वालों को तो फिर मुश्किल है ना। हाँ, जो आजिज़ से अल्लाह ताला की तरफ रुजू करे, अल्लाह ताला फिर हक का पहचान दे देगा, और अल्लाह ताला आजिज़ हम सबको अता फरमाए, सबसे पहले मुझे अता फरमाए। और ऐसा नहीं है कि एक दफ़ा अगर किसी को अल्लाह ताला ने पहचान दे दी और वो तकब्बुर करना शुरू कर दे, अपने आप को दूसरों से बेहतर समझना शुरू कर दे, तो अल्लाह ताला उससे उसको फेर नहीं सकता। सबसे पहले अल्लाह ताला मुझे और हम सबको, हमारी टीम को और फिर बाकी तमाम हेल्पर्स को, साथियों को आजिज़ अता फरमाए कि कहीं अल्लाह ताला हमें इस हक के रास्ते से फेर ना दे, अल्लाह ताला हमें इसके ऊपर जमा दे, इस्तकामत रखे, और अल्लाह ताला हमें हमारी नज़रों में सबसे हकीर दिखाए। क्या कह रहे थे आप? अच्छा जी, मैं ये कह रहा था कि जैसे मुफ्ती नेक साहब ने भी ये बात की ना कि अनशेबल, और अभी आपने भी जिक्र किया था, लेकिन पाकिस्तान के साथ ये मामला पहले हो चुका। हाँ, मतलब जैसे पाकिस्तान अल्लाह ने जिसने बनवाया, और अल्लामा इकबाल, ये चीज़ अल्लामा इकबाल भी, मोहम्मद अली जिन्ना भी, बिल्कुल ऐसे ही है। सैयद मदूदी से अल्लाह ताला ने इतनी इस्लाह का काम लिया, तजदीद का काम लिया, वो भी क्लीन शेव थे जब, और पहले क्लीन शेव होते थे। लेकिन हम लोगों ने ना बस एक खास तबके को पूजना शुरू कर दिया है। याद रखें, इस्लाम में इस तबके की गुंजाइश भी नहीं है। खिलाफत आ गई ना पाकिस्तान में, सबसे पहले ये तबका ख़त्म किया जाएगा। ये जो पूरी उम्मत को गुमराह कर रहे हैं, कभी कहते हैं कि बकवास है इमाम मेहदी वाली बात, ठीक है, कभी कहते हैं कि छोड़ दो, मुखालफत कर रहे हैं। इस्लाम में इमाम वही होता है कि जिसको जिम्मेदारी, जो इलाके का वो होगा ना नाजिम, यूनियन काउंसिल का, वही उधर जुमे की मस्जिद का इमाम भी होगा इंशाल्लाह जब खिलाफत आएगी तो, ठीक है। और जो शहर का जिम्मेदार होगा, गवर्नर होगा, वो शहर की सबसे बड़ी मेन जामिया मस्जिद का होगा। और ये जो हर गली में एक जामिया मस्जिद बनी हुई है ना, ये भी सिस्टम ख़त्म होना चाहिए। हर गली मोहल्ले इवन घर के अंदर भी आप मस्जिद और नमाज की जगह बनाएं, लेकिन जुमा वहाँ पे नहीं होगा, जुमा इज्तमाही एक जगह पे होगा, कम से कम पूरे इलाके, कस्बे, तहसील की एक बड़ी जगह के ऊपर जुमा पढ़ा जाए, ये तरीका होना चाहिए। हाँ हाँ, और वही लीडर भी होगा और वही सारा मामला, लीडर भी होगा, इमाम भी होगा। अच्छा वैसे भी इससे तो मतलब जैसे अभी आपने सारी हिस्ट्री बताई ना, तो इससे तो बिल्कुल, इसमें तो कोई शक नज़र ही नहीं आ रहा कि इमाम हदी ने अरब से तो नहीं, ये तो अरब से तो आ नहीं सकते। हाँ, जैसे अल्लाह के इम्पॉसिबल, अल्लाह के उसूलों के मुताबिक इम्पॉसिबल है कि इमाम हदी अरब से। जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं बिल्कुल गलत कर रहे हैं, जो इस तरह के फतवे दे रहे हैं बिल्कुल गलत कर रहे हैं। एक हदीस भी नहीं है कि जिसमें इमाम मेहदी मदीना में पैदा होंगे, कोई सही रवायत वाली हदीस मुझे दिखा दें कि इमाम मेहदी मदीना में पैदा होंगे। मजबूत रवायत वाली हदीस आपको ये कहते हुए मिलेंगी कि सुम्मा तत्लु रायात व सऊदी मिन क़िबल अल मशरिक, इमाम मेहदी मशरिक से आएंगे, बाद में मदीना से मक्का की तरफ जाएंगे। हमें तो अहदीस उनके खिलाफ मिलती है, मतलब अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अरबों की तबाही है। तो वैलुल अरब, तो मतलब आप मिन शर्री, ये तो सिर्फ रिसर्च करने की देर है। हर मुसलमान अगर उसको वाकई चाहता है कि वो महामारी की उसको पहचान दे अल्लाह, वो अल्लाह से मांगे, इसमें तो कोई ढकी छुपी बात नहीं है। और वक्त भी अभी है, 1500 साल तो टोटल उम्मत की उम्र होनी है, तो अभी 1445 आगे 44 है, 45 अभी महरम में दाखिल हो गए ना, महरम के बाद अगला महीना भी सफ़र आ गया। तो जैसे कासिम भाई, हाँ ये तो अल्लाह ताला ने ना, आजकल मदारिस के अंदर एक बकायदा कोर्स करवाया जाता है आलिम का, और उसको एक आलिम का वो दिया जाता है ना कि ये आलिम, तो इस तरह मुजद्दिद जो है उसको, उसने भी कहीं से, मैं तो सैयद मदूदी को भी मुजद्दिद समझता हूँ, डॉक्टर इसरार अहमद को भी मुजद्दिद समझता हूँ, ये तो किसी मदरसे में नहीं गए। लेकिन ये ऐसा नहीं है कि
मदारिस ही गलत है। जो कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह थे और साथ दूसरे कौन थे जिन्होंने देवबंद की तरीका आगाज़ किया था, वो भी मुजद्दिद थे, मैं उनको भी मुजद्दिद समझता हूँ। नहीं नहीं मैं मौलाना कासिम नानोतवी की बात करूँ, उनके साथ एक और थे, उन्होंने स्टार्ट किया था देवबंद की तरीक, वो भी मुजद्दिदीन थे। उन्होंने अपनी जो तहकीक और अपना जो एक कैंपेन थी ना, उसको कंटिन्यू करने के लिए एक मदारिस का सिलसिला बनाया जो आज तक चल रहा है। लेकिन उसके अंदर ये नहीं कि उसके अंदर कोई गलत चीज़ हो रही है, वो दीन ही सिखा रहे हैं, इल्म ही सिखा रहे हैं। असल तो बात यह है कि क्रक्स क्या है, असल बात तो ये है कि उसके अंदर कंटामिनेशन आ जाती हैं, उसके अंदर ख़राबियाँ आ जाती हैं। तो जैसे खाना काबा के अंदर भी हर जुमरा सब कुछ हो रहा है, अभी भी मरकज़ वही है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो चीज़ें छोड़ के गए थे, हमारे ऊपर फ़र्ज़ हैं वो सारी चीज़ें, लेकिन वहाँ नियतों में फतूर आ गया ना, इस वजह से वहाँ पे अरब कैंसिल होंगे ना, कमाई का ज़रिया और मटेरियल चीज़ें बन गई हैं ना। ऐसा तो नहीं है कि वो सब कुछ, हज सही, उमरा सही, अलकाबतुल्लाह सही, हर चीज़ बरहक और हमारे ऊपर फ़र्ज़, लेकिन वहाँ के लोग सही नहीं है। इसी तरह जो तहरीक उन्होंने मदारिस के स्टार्ट की थी, वो तहरीक भी बिल्कुल इस्लाह की नीयत से थी और इस्लाह का काम भी उसके अंदर बहुत हद तक होता रहा, लेकिन ओवर टाइम कंटामिनेशन तकब्बुर अगर आ जाए, अपने आप को दूसरों से बेहतर समझना शुरू कर दें और उसी को सब कुछ करना शुरू कर दें, और मौलवी एक तबका और एक फ़िरका टाइप चीज़ें बनाना शुरू कर दें, फ़िरका वारियत करना शुरू कर दें, तो वो लोग गलत हो जाएंगे ना, तहरीक स्टार्ट करने वाले गलत नहीं होंगे। अगर दाता दरबार बना लिया उन्होंने, नाऊज़ुबिल्लाह सुमा नाऊज़ुबिल्लाह, वो वर्ड भी नहीं यूज़ करना चाहिए, दाता तो सिर्फ अल्लाह है, तो इसका मतलब है हज़रत अली हजवेरी की दावत तो गलत नहीं है, वो तो लोगों को बुत परस्ती से रोकने आए थे, वो तो लोगों को शिर्क से मना करते थे, वो तो कब्र परस्ती से ख़ुद मना करते थे, मुजद्दद अल-फ़िज़ानी यही करते थे, हज़रत अब्दुल क़ादिर जिलानी यही करते थे, उनकी दावत सबकी ठीक थी, बाद में कॉन्टामिनेशन आ गई। कॉन्टामिनेशन कहते हैं जैसे वो मैं बार बार वर्ड यूज़ करता हूँ तो मैं ज़रा क्लियर भी कर दूँ कि नदी जा रही है, पानी का साफ चश्मा है, ठीक है, रास्ते में किसी ने पैंपर फेंक दिया बीच में, ये कॉन्टामिनेशन हो गई। किसी ने कोई गंदा नाली का बीच में रास्ता आ गया, या बीच में से कोई गंदा नाली का पाइप गुजर रहा था वो लीक हो गया, तो वो उसके अंदर कॉन्टामिनेट हो गया, गंदगी उसके अंदर आ गई, मिलावट हो गई, ठीक है। हाँ तो हाँ, तो वो आगे से तो चश्मा तो साफ था, लेकिन नीचे उसके अंदर थोड़ी अमेजिश होगी गंदगी की, ये होती है कंटामिनेशन। तो वो मुजद्दीन की आपने बात की है, तो वो बड़ी अच्छी आपने बात की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तो फरमाया ना कि जो कुछ बनी इसराइल के साथ पेश आए मामला, वो तुम्हारे साथ ही पेश आएंगे, हज़वन्नाल बिन्नाल के बिल्कुल मिरर्ड होंगे, जैसे दो जूती के पाँव एक जैसे होते हैं, मिरर्ड होते हैं एक दूसरे के साथ ना, जैसे शीशे में देखे ना तो बिल्कुल एक जैसी चीज़ नज़र आती है, लेकिन दायां बायां होता है, बायां दायां होता है, इसी तरह जूती का पाँव जो है वो भी बिल्कुल एक जैसे होते हैं लेकिन मिरर्ड होते हैं ना, तो यही मामला बनी इसराइल का भी होगा कि बिल्कुल एक जैसे होंगे, शायद मिरर्ड हो जाए। अब बनी इसराइल में इतने अम्बिया, एक इलाके में एक नबी, दूसरे में दूसरा नबी, अच्छा लेकिन यहाँ पर क्या हुआ है कि हाँ नबी तो नहीं आया, लेकिन हमारे समझने के फ़र्क है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात तो बरहक है। तो फिर दूसरी हदीस में फरमाया उलमा उम्मती का अम्बिया व बनी इसराइल अवकमा कौल, के मेरी उम्मत में उलमा ऐसे हैं जैसे बनी इसराइल के अम्बिया थे। अब किसी का नाम आलिम, मेरा नाम आलिम रख दो तो मैं आलिम तो नहीं हो जाऊँगा, जो मेरी हकीकत है वही रहेगी ना, मैं कोई आलिम तो नहीं हो जाऊँगा ना, तो आलिम वही होगा जिसको इन्नमा यख्शल्लाहु मिन इबादिहिल उलमा, आलिम वो होगा कि जो अल्लाह ताला से डरता है, जिसको अल्लाह की पहचान है, जिसको अल्लाह की समझ है, जिसको अल्लाह की तरफ से तौफीक है हक परस्ती की, वो है आलिम, उसको आप आलिम कह सकते हैं। हाँ लेकिन वो अल्लाह जानता है कौन आलिम है, हम नहीं जानते, मतलब कि सिर्फ जिसको जो आप तो अल्लाह से डर रहे हैं, आप तो अज्यूम दूसरों के बारे में कर सकते हैं ना, लेकिन वो अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं। लेकिन अगर कोई भी खुद को आलिम कहना शुरू कर दे तो वो तो गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने पसंद नहीं किया कि वो खुद को आलिम कहते, खुद को कहते कि मेरे पास इल्म है या मेरे पास दूसरे से ज़्यादा इल्म है, नबी थे और उस दौर में सबसे अफजल थे, फिर भी अल्लाह ताला ने एक एग्जाम्पल सेट करने के लिए, एक लेसन देने के लिए अल्लाह ताला ने भेजा मूसा अलैहिस्सलाम को, जाएँ हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के पास जाके ज़रा
आप थोड़ा सा सरोजा लगा के आए तो राज खुले आपके, राज खुले। वो जितना भी वक्त लगाया वो थोड़ा सा वक्त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के साथ लगाया सिर्फ ये अल्लाह ताला ने। और दज्जाल के दौर में भी यही है ना कि सूरह काफ़ पढ़नी है, सूरह काफ़ में हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़िया है, उस पर अमल भी करना है, पढ़नी भी है अमल भी करना है। तो उससे भी ये चीज़ क्लियर होती है कि आज के दौर में ये प्रॉब्लम आएगी कि लोग इल्म का दावा करेंगे और वही दज्जाल की तरफ रस्ते पर होंगे। अल्लाह ताला हम सब को महफूज रखे, सबसे पहले मुझे महफूज रखे, बताते हुए मैं खुद डर जाता हूँ, अल्लाह खैर करे हमारे साथ कुछ ऐसा ना हो जाए। अच्छा, इसी से एक सवाल है राजी मेरा कि अब ये चीज़ मेरे लिए इसमें यहाँ थोड़ा मुश्किल हो रहा है कि जैसे भी आपने बताया कि आलिम, असल में अल्लाह ने आलिम किसको कहा है कुरान में, तो अब जैसे कासिम भाई ने मतलब जब से वो मंजर आम पे आए उन्होंने अपने ख्वाब बयान करना शुरू किया, तो ये कोई आम मामूली बात तो नहीं है, ये तो बहुत बड़ी बात है। मतलब एक दीनी मजहबी शख्स के लिए ये बहुत बड़ी बात है, जिस जो मतलब है, जिसके पास इलम भी है, डिग्री जो भी आजकल जो ट्रेंड है। तो अब आलिम में मैं देखता हूँ कि कासिम भाई के साथ जो लोग जुड़ रहे हैं वो मतलब उलमा कम जुड़ रहे हैं, तो ये मेरे लिए थोड़ा समझना मुश्किल हो रहा है। मैं तो समझता हूँ जो उनके साथ जुड़ रहे हैं वही उलमा है, वही मैं भी यही सोच रहा हूँ। आप जैसे अभी आपने कुरान की आयत से मुझे बताया कि अगर किसी बच्चे का नाम, अगर किसी बच्चे का नाम आलिम रख दें तो अब आप कहेंगे ये आलिम है, ये आलिम है, ये आलिम है। नहीं, नाम रखने से आलिम नहीं होता, या किसी डिग्री का नाम रखने से आलिम नहीं होता। लेकिन ये भी नहीं है कि बिल्कुल अब जिसका नाम आलिम रख दिया या जिस डिग्री का नाम आलिम रख दिया वो आलिम हो ही नहीं सकता। सैयद इरफान भाई हैं, उन्होंने भी दरस निज़ामी किया हुआ है, कासिम भाई का जो वो इंटरव्यू भी कर रहे होते हैं वो उन्होंने अमामा भी पहना होता है, मदारिस वाला, वो डिग्री वाले आलिम हैं। लेकिन साथ साथ ये वाले आलिम भी हैं कि जिनको अल्लाह ताला ने हक की पहचान दी है। तो मेरे ख्याल में जितने भी लोग अटेंड करते हैं वो वही तो असल आलिम है जो उनका साथ दे रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं, क्योंकि वो अल्लाह ताला की पहचान रखने वाले हैं। अल्लाह ताला ने वो इल्म उन्हें दिया है जिससे अल्लाह ताला अपनी पहचान अपने बंदों को देता है। मुझे छोड़ के मैं नहीं होता वहाँ, क्योंकि हदीस मौजूद हैं। अब देखने को देखा जाए तो उन्होंने मतलब पढ़ी तो होंगी ना हदीस, जितनी भी हमसे ज़्यादा ही पढ़ी होंगी, लेकिन पढ़ने के बावजूद मुबशरात वाली हदीस और क़ुर्ब क़यामत में जो नबी पाक ने फरमाया कि मोमिन के ख्वाब सच्चे होंगे, तो अब ये चीज़ें सारी जानने के बाद भी अगर उनको कासिम भाई का पैगाम नज़र नहीं आ रहा जो शिर्क के ख़िलाफ़ है, तो ये तो बिल्कुल साफ वाजह नज़र आ रहा है कि वाकई जो आलिम वही है जो जिसको अल्लाह ताला पहचान दे। आप बड़े होने से आलिम नहीं बन गए, आप बड़ी एक्साइटमेंट से कुछ कहना चाह रहे थे। नहीं, सुन रहा हूँ मैं बड़ी एक्साइटमेंट। अच्छा, तो क्योंकि हदीस के हदीस से तो नबी पाक ने वाजह बता दिया कि नबूवत मुझसे ख़त्म होगी, आप मेरी उम्मत में सिर्फ मुबशरात, तो एक इंसान है वो मतलब अपने बचपन से उसको ख्वाब आ रहे हैं, वो बता रहा है कि मुझे ख्वाब आ रहे हैं, तो इस चीज़ को तो इस पर तो मैं कहता हूँ बाकायदा एक इजमा, तमाम पाकिस्तान के उलमा का इजमा होकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए थी कि मुसलमान को बताना चाहिए था कि अल्लाह के खलीफा आ चुके हैं, आ चुके हैं, बस अल्लाह कोई मतलब परवाह ही नहीं। ये फिर वही आप वाली बात ही है कि अल्लाह ताला जिसको अल्लाह की रहमत जिसपे हो, तो वो उनके पैगाम तकरीबन अल्लाहुम्मा जालना सबूरा व जालना शुकूरा व जालना फी आयुनिना सबीरा, अल्लाह ताला हमें सब्र करने वाला बनाए, शुक्र करने वाला बनाए। और सबसे इम्पोर्टेंट बात है, अल्लाह ताला अगर हमें इस रास्ते में ले आए तो हमें अपनी नज़रों में हमें हकीर हम खुद को समझें, ये ना हम खुद को आलम समझना शुरू कर दें। अल्लाह के अल्लाह ताला बेहतर जानता है। हाँ, ये बात है कि हक पे, यानी हक की बात हमें जो अल्लाह ताला ने बताई है वो हम कर रहे हैं, इस चीज़ को हम मतलब उस पे फम है। लेकिन ये समझना कि हम दूसरों से बेहतर हैं या आलम हैं, ये ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला हम सबको, ये जो टीम मेंबर जाते हैं ये तो वहाँ पे कैमरा मैन होते हैं, कोई चीज़ें उठा रहा होता है, कोई क्या कर रहा होता है, तो मैं होता नहीं हूँ वहाँ पे। तो मैं अपनी टीम और अपने अलावा बाकी जो हेल्पर्स हैं उनकी बात कर रहा हूँ कि वो मेरे ख्याल में वो लम्हा है हमारी, तो हमें तो समझ नहीं, हमें अभी बहुत कुछ सीखना है। शिर्क का थोड़ा सा वो क्लियर कर दें, क्योंकि आजकल आम मुसलमानों में चीज़ें हो रही हैं, जैसे आप कासिम भाई का पैगाम जब मैंने पहली दफ़ा सुना तो मैं भी इस तरह से मतलब उन चीज़ों को नहीं समझता था कि ये शिर्क में आती है, लेकिन जब मैंने उनका पूरा पैगाम जिस पैगाम के साथ सुनाए वो मैंने स्टडी किया, तब मुझे मेरे सामने चीज़ें सामने मतलब वाजह हुई कि ये तो ये भी शिर्क है। तो
آج کل تو مطلب مسلمان کافی سارے جو اوور آل میں دیکھتا ہوں نا کہ وہ سمجھ نہیں رہے اس کو شرک ہے. اس کا تھوڑا سا وہ قاسم بھائی نے جو نے بتایا نا اللہ کی طرف سے جو ان کو بتایا گیا کہ شرک اصل میں ہے کیا, وہ بتا دیں. سب سے پہلے تو یہ سمجھے نا کوئی بھی چیز حقیر یا کوئی بھی میسج جو ہے وہ حقیر, اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی بھی میسج ہو وہ حقیر نہیں ہوتا. کوئی بھی ڈریمز ہوں وہ بازار نہیں ہوتے جیسے یاسر قاضی نے کہہ دیا تھا. اب اگر یہاں دیوار پہ تصویر لگی ہوئی ہے, اگر کسی آپ کسی کو کہیں کہ یہ شرک میں آتا ہے, یہاں نہیں لگی ہوئی ویسے, تو وہ کہے گا اس تصویر سے کیا ہو جاتا ہے, یہ کیسے شرک ہوتا ہے, میں کون سا اس کو پوچھ رہا ہوں. اصل بات یہ کہ جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے جیسے ڈیفائن کیا وہ ویسے ہی ہے. اگر آپ اعلان کر کے اپنی شرمگاہ کو استعمال کریں, اعلان کر کے حق مہر ادا کر کے ایجاب و قبول کر کے گواہ کے بعد, تو وہ ثواب ہے. اپنی بیوی کے ساتھ شرمگاہ کو استعمال کرنا ثواب ہے, لیکن آپ یہی حق مہر ادا کیے بغیر, اعلان کیے بغیر, ایجاب و قبول کیے بغیر آپ اگر کر لیں تو وہ زنا ہے. ایسے کرو گے تو 100 کوڑے مارے جائیں گے, اگر شادی شدہ نے کیا ہے تو سنسار کیا جائے گا, لیکن اگر اللہ کے طریقے سے کرو گے تو وہی چیز ثواب ہے, صدقہ ہے. تو یہ پہلے سمجھیں کہ یہ دنیا کائنات ہر چیز اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے, جیسے وہ ڈیفائن کرے گا جو رول بنائے گا وہی ہوگا. آپ نے اسی روڈ سے گزرنا ہے, اس قانون ملک کے قانون کو تو آپ مانتے ہیں, اسی چوک سے آپ نے گزرنا ہے. لائٹ ریڈ ہے, آپ گزریں گے تو جرمانہ ہے, جرم ہے, لیکن رائٹ گرین ہے تو آپ گزریں گے تو کچھ بھی نہیں, جرم بھی نہیں ہے, کوئی جرمانہ بھی نہیں ہے. وہی روڈ ہے, وہی گاڑی ہے, وہی بائک ہے, وہی سب کچھ ہے, وہی لمحے ہیں, وہی سب کچھ ہے. تو یہ پہلے سمجھیں کہ رول وہ ہے جو اللہ نے بنایا ہے, اس کو فالو کرنا ثواب ہے, اس کو ڈیفائی کرنا گناہ ہے, اور اس کی مخالفت کرنا کفر ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ تو اس لیے یہ بات سمجھیں, اب تصویر ہے نہیں ہے فلاں, بحث نہیں ہے اس میں, بس اللہ تعالیٰ نے ایکسپلین کر دیا کہ چاہے تم پوچھ رہے ہو یا نہیں پوچھ رہے, اگر دیوار کے اوپر ڈسپلے کر کے تم نے بلا وجہ بلا ضرورت تصاویر لگائی ہوئی ہیں, اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا شرک میں آتا ہے, بس شرک میں آتا ہے, ختم, کوئی بحث نہیں. مجسمے جو ہیں بلا ضرورت ڈیکوریشن کے لیے اگر تم نے لگے ہوئے ہیں, یہاں پہ بھی کچھ ٹکس ہی بنی ہوئی تھی جیسے گملوں میں لگی ہوتی ہے, تو ہم نے ان کو کور کر دیا, وہ شرک میں آ جاتی ہیں. تو وہ مجسمے بلا ضرورت گھر میں ڈیکوریشن کے لیے جیسے بھی لگائے ہیں, وہ تو وہ شرک میں آتا ہے, بس اللہ تعالیٰ نے ڈیفائن کر دیا بتا دیا تو بس وہ شرک ہے. ٹھیک ہے, تو باقی چیزیں تو سمجھ میں بھی آتی ہیں. اگر کسی نے یہ جو میں نے جس میں لوگوں کو مسئلہ ہوتا ہے کہ چوک میں مجسمہ لگا ہوا ہے خام خواہ, لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتی کیسے شرک ہے, اس لیے شرک ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا تو شرک ہے. باقی تو وہ سمجھ میں بھی آتی ہے, یار سر تو اللہ کے آگے جھکانا ہے, تو قبر کے آگے جھکاؤ گے تو شرک ہوگا. دعا اللہ سے مانگنی ہے, کسی غیر اللہ سے مانگو گے, کسی پیر فقیر سے, کسی مردے سے مانگو گے تو شرک ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو یہ سارے جو چیز اللہ تعالیٰ سے مانگنے والی ہے وہ صرف دعا اللہ تعالیٰ سے مانگنی ہے, اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی سے نہیں مانگنی, اللہ کے علاوہ کسی کی منت نہیں ماننی, کسی کے نام کا کوئی چڑھاوا نہیں چڑھانا, کسی کے نام کی قسم نہیں کھانی. یہ ماڈرن ٹائمس کے شرک ہیں. اور ڈیجیٹل میڈیا میں بھی اگر آپ ویسے شیئر کر رہے ہیں کوئی تصویر وغیرہ یا میموری کے لیے سیو کر رہے ہیں, فون میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن اپنے وال پیپر پہ اگر آپ نے لگا لی پرماننٹ فارم میں ہوگی تو شرک میں آ جائے گی. پروفائل پکچر پہ لگا لی خود کو بڑا کر کے دکھا رہے ہیں جی میں بڑا چیز ہوں, یا پرماننٹ فارم بھی آ جاتی ہے بلا ضرورت بھی ہو جاتی ہے, تو پروفائل پکچر پہ یا کور فوٹو پہ جیسے فیس بک انسٹا مختلف پہ, تو وہاں پہ اگر آپ نے جاندار کی تصویر لگائی ہے تو شرک ہے. لیکن اگر آپ نے فیڈ میں شیئر کر دی ہے تو نیچے چلی جائے گی, چلیں ٹھیک ہے, کچھ گنجائش اس کی بنتی ہے. اسی طرح ویڈیو اگر ہے تو اس کی اجازت ہے جیسے قاسم بھائی کو ایکسپلین کیا گیا ہے, لیکن اگر بلا وجہ کے پکچرز ہیں تو وہ صحیح نہیں ہے. اسی طرح بورڈ پہ بڑی بڑی جو تصاویر بلا ضرورت وہ ہاں وہ بھی منع ہے نا, جیسے دیوار پہ منع ہے تو بل بورڈ پہ بھی منع ہے, چاہے ایڈورٹیزمنٹ ہو چاہے جس پہ بھی ہو. جاندار کی تصاویر بلا ضرورت شرک ہیں, ایموجیز وغیرہ بھی شرک ہیں, وہ بھی شرک میں آ جاتی ہے. تو ان سب چیزوں کو اوائڈ کریں. اور شرک ایسا گناہ ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کچھ بھی معاف کر دے گا لیکن شرک کو معاف نہیں کرے گا. ہاں توبہ کر لی آئندہ کبھی نہ کیا تو جس سے پہلے ہو گیا وہ اللہ تعالیٰ ان شاء اللہ معاف کر دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو شرک اور اس کی اقسام سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.
अच्छा ये जैसे अब आपने कहा कि कब्र के सामने मतलब जाना, चलो आपकी नियत नहीं है उसकी, वो करना कि आप सजदा करना या नहीं, कब्र वाले के लिए आप दुआ कर रहे हैं तो ठीक है ना, कब्र वाले से दुआ कर दें तो फिर कैसे नियत नहीं है शिर्क की, तो वो शिर्क ही शिर्क है ना। नहीं, वैसे मैं सवाल है मेरा ये, हाँ? कि जैसे ये तो समझ में आता है कि ये शिर्क है, ठीक है, अब अल्लाह से किसी, अल्लाह के अलावा किसी और से उम्मीद रखना कोई चीज़ मिलने की, ये तो चलो समझ में आता है, इस पर बहस भी नहीं कर सकता इसको। लेकिन अब जैसे ये इमोजीज वाली बात है, तस्वीरों वाली बात है, मैंने जितने भी बंदों से बात की है ना, मेरा अपना एक्सपीरियंस, वो मतलब इस चीज़ को सीरियस नहीं लेते, वो मजाक लेना चाहिए। मैं दोस्त को बता रहा था कि ये इमोजीज यूज ना किया करो, ये उस पर गुप्त की फॉर्म है, ये मतलब शिर्क में, तो वो मेरे पे असर था। बस तो नहीं नहीं करना चाहिए, ये तो फिर वाले मक्का वाली हरकत हो गई ना, कि जब रसूलुल्लाह बताते थे कि बुत अल्लाह ताला के साथ शरीक ना ठहराओ, ये नहीं देते अल्लाह देता है, तो फिर वो उनके लिहाज से वो मजाक था, वो उसका मजाक उड़ाते थे, तो ये नहीं करना चाहिए। हाँ, इससे भी ऐसा है कि साहबा ने जब पूछा कि मोमिन के अंदर भी आ जाता है, तो रसूलुल्लाह ने फरमाया कि इतना कि जैसे अंधेरी रात में, अंधेरे जंगल में काले पत्थर के ऊपर काले रंग की चूंटी को देखना या कीड़े को देखना मुश्किल है, इसी तरह दिल मोमिन के दिल में इतना मख्फी सा शिर्क आ जाता है कि उसको ढूंढना मुश्किल हो जाता है। यानी नीयत भी बहुत साफ़ रखने की ज़रूरत है, सिर्फ अल्लाह से उम्मीद होनी चाहिए, सिर्फ अल्लाह के ऊपर तवक्कुल होना चाहिए, अल्लाह के अलावा किसी के ऊपर नहीं होना चाहिए। अब ये हदीस से तो साफ पता चल रहा है कि ये जो मुसलमानों के घरों में ही हो रहा है, तो ये तो मख्फी शिर्क वही है जो बाद में हदीस में बताया गया, हमारे दिलों में भी आ गया। ठीक है जी, आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह आप सबसे मुलाकात होती रहेगी हर जुमेरात वाले दिन। ये एक न्यू पॉडकास्ट तो पहले था, फिर बाद में वो यंग एंड मैरिड पे शिफ्ट हो गया, अवैस नसीर पॉडकास्ट इंशाल्लाह हर जुमेरात को रिकॉर्ड हुआ करेगा। पब्लिश कब हो, पब्लिश का जैसे अल्लाह ताला को मंजूर हुआ, इसका आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह सिलसिला बन जाएगा, आप हमारे साथ रहें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।